ये अपराजिता का फ्लावर है और ये है अपराजिता का प्लांट। तो देखो अपराजिता के फ्लावर को अगर मैं इसको नहीं तोड़ूंगा तो वो सीड बन जाएगा, इतना आपको पता ही होगा। लेकिन ये बात और है, हर एक प्लांट पे हर एक फ्लावर के बाद सीड नहीं बनती। जैसे कि ये मेरा फ्लावर है, अगर इस पे सीड बनना होगा बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। वहीं दूसरी तरफ मेरा एक और प्लांट है, मैं आपको उस पर दिखाता हूँ। उसकी ग्रोथ भी इतनी नहीं है, आप देख सकते हो कितना छोटा सा है ये। इसकी मैंने कटिंग वगैरह भी कुछ भी नहीं करी है, ये है ही इतना बड़ा है और इस पे बस एक फ्लावर आया था अभी तक और उसी के बाद इस पे सीड बन गया है। और वहीं दूसरी तरफ मेरा वो प्लांट है जिस पे अभी तक 3-4 फूल आ चुके हैं लेकिन सीड नहीं बना, और इस पे पहले ही फ्लावर के बाद सीड बन चुका है। और कुछ ही टाइम के बाद ये पक जाएगा, जब ये काला पड़ जाएगा हम इसको तब हार्वेस्ट करेंगे, उससे पहले हम इस सीड को नहीं हार्वेस्ट कर सकते, ये अभी कच्चे हैं।